एकदम ही ओके रिपोर्ट है। तो चलिए इसकी गाड़ी पूरी एकदम साइलेंट तरीके से चेक कराते हैं। पूरी टंकी वंकी इसकी मतलब लगी हुई है फिलहाल। तो आपको पता है BS6 गाड़ी है, पर इसके अंदर अभी टैपर्ड कवर लगे नहीं है। टैपर्ड कवर लगा के ना फिर चेक कराते हैं आपको तसल्ली से आवाज़ कि पूरी इसकी इंजन की आवाज़ साइलेंट हुई कि नहीं हुई है। ओके, गाड़ी पैक करने के लिए गाड़ी पूरी पैक हो चुकी है। तो अब इसकी आवाज़ एक बार सुना दें आपको कि आवाज़ कैसी होगी इसकी। इंजन की आवाज़ बताइए साइलेंट हुई कि नहीं हुई। पूरा इंजन का काम नहीं कि हेड का काम करा है। हेड का काम आपको बताया था कि हमने जो शोर करा ना हेड का ही काम करा मेन, और उसके टैपर एडजस्ट करे हैं और टाइमिंग थोड़ी सी करी है बस, क्योंकि हेड की गाइड ऐसी ख़त्म थी। तो अब ये गाड़ी हमारी कंप्लीट हो चुकी है, बिल्कुल पैक, तो कस्टमर को देने लायक हो चुकी है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे पेज को फॉलो ज़रूर करें, और अगर आपको कोई ऐसी गाड़ी करानी हो तो हमें दिए हुए डिस्क्रिप्शन में जो नंबर होते हैं या फिर हमारे मैसेज करके आप बता सकते हैं कि गाड़ी हमने करानी है। ओके।